الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. محترم بزرگوں اور عزیز نوجوان، اللہ نے جو دین ہمیں بخشا ہے اس دین کے مختلف شعبے جن شعبوں سے متعلق پچھلے کئی جمعوں سے گفتگو چل رہی ہے، اللہ نے جو دین ہمیں بخشا ہے اس کے پانچ شعبے ہیں. نمبر ایک، اخلاق کی درستگی. نمبر دو، عقائد کی درستگی. نمبر تین، عبادات کی درستگی. نمبر چار، معاملات کی درستگی. اور نمبر پانچ، معاشرت کی درستگی. یہ پانچ شعبے ہیں. ان پانچوں شعبوں پر اگر ہم کما حقہ عمل کریں گے، شریعت جیسا چاہتی ہے کما حقہ، کما حقہ اگر ہم ان پانچوں شعبوں پر عمل کریں گے تو ہم اپنے آپ کو مؤمن کامل کہنے کے حقدار بنیں گے. اپنے آپ کو مؤمن کامل کہنے کے حقدار بنیں گے. اور اگر ان پانچ شعبوں میں سے کسی ایک شعبے کو پکڑ لیا اور چار شعبے جو ہیں ان کو نظر انداز کر دیا اور کسی ایک شعبے کو پکڑ کر کے بیٹھ گئے اور مطمئن ہو گئے اور یہ سمجھ لیا کہ میرا ایمان کامل ہے، تو یہ اس کی خام خیالی ہے، یہ اس کا خیال غلط ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں فرمایا ہے، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا. کامل ایمان والا شخص وہ کہلائے گا جس کے اخلاق اچھے ہوں. اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، کامل ایمان والا شخص وہ کہلائے گا جس کے اخلاق اچھے ہوں. ہم اخلاق کو دین کا شعبہ ہی نہیں سمجھتے کہ اخلاق بھی دین کا کوئی شعبہ ہے. ہم نے تو اپنے ذہنوں میں یہ سمجھ لیا ہے کہ نماز، روزہ، زکات، حج، بس یہی دین ہے. نماز، روزہ، زکات، حج، یہ چار چیزیں جو ہیں بس دین اسی میں منحصر ہے. محترم بزرگ، یہ تو ایک شعبہ ہے، عبادت والا شعبہ. یہ تو ارسل کے جو ہے دین کا ایک شعبہ ہے. اللہ نے چار عبادتیں ہم پر فرض کی ہیں، نماز، روزہ، زکات اور حج. یہ چار عبادتیں اللہ نے ہم پر فرض کی ہیں. اور یہ تو فقط ایک شعبہ ہے، اور اس کے علاوہ دین کے دوسرے چار شعبے ہیں. ان چار شعبوں کو ہم جانتے ہی نہیں آپ سمجھیے کتابت کیا کریں. محترم بزرگ، مومن صرف مسجد میں مومن نہیں ہوتا ہے کہ جب مسجد میں آوے تو ایمان کے تقاضے پر عمل کرے. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ مسجد میں آنے کے بعد عبادت کرو، نماز پڑھو اور سمجھے تو مومن یہ سمجھ کے. مومن صرف مسجد میں مومن نہیں ہوتا ہے، مومن جب بازار میں، مارکیٹ میں ہوتا ہے اور خرید و فروخت کرتا ہوتا ہے اس وقت بھی مومن مومن ہوتا ہے. اور اس وقت بھی مومن پر واجب اور لازم ہے کہ ایمان کے تقاضوں پر عمل کرے. ہم مسجد میں تو ایمان کے تقاضوں پر عمل کرتے ہیں، لیکن جب ہم بازار میں جاتے ہیں
जब हम मार्केट में जाते हैं तो हम ये समझते हैं कि मार्केट में दिन कहाँ रखा है, बाजार में दिन कहाँ रखा है। जब ताजिर किसी चीज को तोड़ता है उस वक्त वो मोमिन होता है, और मोमिन का मतलब ये है, मोमिन वो कहलाता है जो ईमान के तकाजे पर अमल करे, जो ईमान के तकाजे पर अमल करेगा वो है मोमिन। तो जिस वक्त हम तोड़ते हैं, हदीस पाक में यह तालीम है कि जब तोड़ो तो जूता तोड़ो, यह हदीस की तालीम है आप समझे, तो उस वक्त भी हमें इस अरसम की तालीम का ख्याल रखना। जब हम दफ्तर में काम कर रहे होते हैं उस वक्त भी हम मोमिन होते हैं, उस वक्त ईमान के तकाजे पर अरसम के अमल करना है। आपकी 6 घंटे की ड्यूटी है और उसमें आलसन के जो है आप काम की चोरी करते हैं और आधा घंटा वैसे ही लेटे रहते हैं और उसमें ये काम नहीं करते आप जो तनख्वाह लेंगे, ये है आपका आलसन के जो है तनख्वाह आलसन के जो है वो सही जायज नहीं होगी। इसलिए आलसन के जो है ईमान के तकाजों पर अमल करना है, मस्जिद में भी ईमान के तकाजों पर अमल करना है, बाजार में भी ईमान के तकाजों पर अमल करना है। इसीलिए मामला की दुरुस्तगी दीन का शोबा है और इसका ताल्लुक मार्केट से है, इसका ताल्लुक अरसम के मस्जिद से नहीं। मामला मस्जिद में नहीं होते, मामला मार्केट में होते हैं, मामला बाजार में होते हैं, मामला की दुरुस्तगी ये भी अरसम के दीन का शोबा है। अखलाक की दुरुस्तगी अरसम के मस्जिद में अखलाक का मुजाहरा नहीं होता है, मस्जिद से बाहर अरसम के पड़ोसियों के साथ किस तरह रहना है, लोगों के साथ किस तरह अरसम के जो है पेश आना है, किस तरह जिंदगी गुजारनी है, अरसम के शरीयत ने जिंदगी गुजारने के तौर और तरीके बयान किए। मोहतरम बुजुर्गों, आज की मजलिस में मुझे जिस चीज पर जोर देना है वो सिर्फ एक चीज पर जोर देना है, और वो ये कि दूसरों को तकलीफ से बचाना ये भी दीन का जुज है, दूसरों को तकलीफ से बचाना ये भी दीन का जुज है। आप समझिए, हम इसको दीन का जुज नहीं समझते। शरीयत ये कहती है कि तुम्हारी जात से किसी को तकलीफ ना पहुंचे, जिंदगी इस तरह गुजारो कि तुम्हारी जात से किसी को तकलीफ ना पहुंचे और दूसरों को तकलीफ से बचाओ। दूसरों को तकलीफ से बचाना दीन है। मैं चंद मिसालें देता हूं अरसम के जो है, आप अंदाजा लगाएं कि शरीयत कितना अरसम के जो है, ईज़ाए मुस्लिम हराम है, दूसरों को तकलीफ देना अरसम के हराम है, जैसे अरसम के चोरी करना गुनाह है, कबीरा है और हराम है, इसी तरह दूसरों को अरसम के तकलीफ देना ये भी अरसम के उसी दर्जे का गुनाह है, अरसम के कबीरा गुनाह है। अब जरा सुने, शरीयत कितना जोर देती है इस बात पर कि तुम्हारी जात से किसी को तकलीफ ना पहुंचे, दूसरों को अरसों के जो है तकलीफ से बचाओ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली सफ में नमाज पढ़ने की तरगीब दी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली सब में नमाज पढ़ने की तरगीब दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई कि पहली सब में जो है नमाज पढ़ो। हदीस पाक में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु يصلون على الصف الأول إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول صف اول میں نماز پڑھنے والوں پر اللہ رحمتیں نازل کرتے ہیں اور اللہ کے فرشتے دعائیں کرتے ہیں۔ یہ ابن ماجہ کی روایت ہے۔ ہمارے یہاں حدیث کی کتاب پڑھائی جاتی ہے ابن ماجہ کی روایت ہے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الصف الاول، صف اول میں نماز پڑھنے والوں پر
अल्लाह तबारक व तआला रहमतें नाज़िल करते हैं और अल्लाह के फरिश्ते दुआएं करते हैं। हमारा हाल ये है कि पहली सफ खाली होती है, पहली सफ में जगह होती है, लेकिन फिर भी हम पीछे टेक लगा करके बैठते हैं जैसे बूढ़े हो गए। टेक लगा करके आवाज इधर बैठे उधर बैठे उधर बैठे टेक लगा करके आवाज समझिए जो है कोई आप समझिए अहमियत ही नहीं सबसे अव्वल की। आप समझिए हदीसों में इतनी अहमियत बयान की गई। नबी पाक सल्लम ने फरमाया ये जो हदीस इब्ने माजा की है इसके अल्फाज वो हैं जो कुरान के अल्फाज हैं। कुरान करीम ने नबी पाक सल्लम के मुताल्लिक कहा है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अला नबी, ये कुरान करीम की आयत है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना, अल्लाह नबी पाक सल्लम पर रहमतें नाजिल करते हैं और फरिश्ते नबी पाक सल्लम के लिए दुआएं मगफिरत और समझिए जो है करते हैं। तो जो जुमला अल्लाह ने नबी पाक सल्लम के लिए कुरान में इस्तेमाल किया है, जो जुमला अल्लाह ने नबी पाक सल्लम के लिए कुरान में इस्तेमाल किया है वही जुमला नबी पाक सल्लम ने पहली सब में नमाज पढ़ने वाले के लिए इस्तेमाल किया, जो जुमला अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लम के लिए इस्तेमाल किया है वही जुमला नबी पाक सल्लम ने पहली सब में नमाज पढ़ने वाले के लिए अवसर में इस्तेमाल किया इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अला नबी। सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ने वालों पर अल्लाह रहमतें नाज़िल करते हैं और उसके फरिश्ते आप समझिए जो हैं दुआएं करते हैं। आप समझिए सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ने वाले एक दूसरी हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर सफ़े अव्वल में नमाज के सवाब का लोगों को पता चल जाए, सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ने का कितना सवाब है अगर ये लोगों को मालूम हो जावे और सफ़े अव्वल ना हासिल हो सके कुरानदाजी के बदले, सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ने के लिए कुरानदाजी करनी पड़े तो कुरानदाजी करने के लिए तैयार हो जाए लेकिन सफ़े अव्वल को छोड़ने के लिए तैयार ना, अगर लोगों को मालूम हो जावे कि सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ने का तो समझिए कितना सवाब है। एक तीसरी हदीस में नबी पाक सल्लम ने सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ने वालों के लिए तीन मरतबा दुआ की और सफ़े सानी में नमाज पढ़ने वालों के लिए एक मरतबा दुआ की। और भी बेशुमार हदीस हैं जिसमें सफ़े अव्वल की अरसम की फजीलत अरसम यह आई है। एक बात बीच में सुन लें, कुछ लोग हैं जो आते हैं देर में और शौक पूरा करना होता है सफ़े अव्वल में नमाज का, उनको शौक है सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ने का, आराम समझिए आते हैं देर, अगर सफ़े अव्वल में नमाज पढ़नी है तो सवेरे आओ तो सफ़े अव्वल में मिलेगी, आप समझिए देर से आते हैं आप समझिए और सफ़े अव्वल में आप समझिए जो है घुसने की कोशिश करते हैं। सफ़े अव्वल वालों की भी आप समझिए जो है कमजोरी है कि वो जगह खाली क्यों छोड़ते हैं, इसलिए सफ़े अव्वल वाले जो है मिल मिल करके बैठे तो कोई पूछ नहीं सकता है आप समझिए जो, लेकिन फिर भी कुछ लोग हैं कि जगह नहीं होती है फिर भी दो आदमियों के दरमियान में घुसने की कोशिश करते हैं, उनको मना किया जाता है कि भाई साहब जगह नहीं है कैसे खड़े होंगे, आप समझिए जब खड़े होंगे तो धूप आप समझिए जो है खड़ा होना पड़ेगा, तो क्या जवाब सुनने को मिलता है दिल में जगह होनी चाहिए, ये जवाब सुनने को मिलता है दिल में जगह होनी चाहिए तो सब जगह हो जाती है, अरे दिल में तो वह जगह है मेरे सर पर बैठ जाए और समझिए इससे बेहतर तो ये अरस कीजिए, ये गलत नहीं बात है अरस क्यों, इसलिए कि अगर आप घुसेंगे ठीक है अच्छा जज्बा है सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ने का अच्छा जज्बा है लेकिन इससे दूसरे को तकलीफ होती है और ये गुनाह कबीरा कर रहा है, वो शख्स जो सफ़े अव्वल में घुसने की कोशिश कर रहा है वो गुनाह कबीरा का इंतकाम कर रहा है, बस दूसरे को तकलीफ आ रहा समझिए इससे आपने पहुंच रही है, मैं तो वो नहीं बटला रहा था मैं तो एक दूसरी बात बटला रहा था आप समझिए उसको सुनिए आ रहा समझिए, ये सब हदीसें हैं। अब एक हदीस आप समझिए सुनिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और से सुनिए इस हदीस को, नबी पाक सल्लम ने फरमाया एक आदमी सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ने के लिए आगे बढ़ा,
एक आदमी आगे बढ़ा था कि सबसे अव्वल में आप समझिए जगह मिल जाए, लेकिन उसको अंदाजा हुआ कि अगर मैं खड़ा हो गया तो पास वालों को असल तकलीफ होगी मेरे असमझे घुसने की वजह से और मेरे सब में असमझे बढ़ने की वजह से तकलीफ होगी। सिर्फ इसलिए कि असमझे जो नमाजी पहले से सबसे अव्वल पकड़े हुए हैं उनको तकलीफ ना हो इसलिए वो पीछे हट गया और उसने दूसरी सब में खड़े होकर के असमझे नमाज पढ़ी। तो नबी अब्बास फरमाते हैं उसको पहली सब में नमाज पढ़ने वाले से डबल सवाब। नबी अपान फरमाया पहली सब में नमाज पढ़ने वाले से डबल सवाब मिलेगा उस शख्स को कि जो दूसरी सब में नमाज पढ़ता है और सिर्फ इस नीयत से पढ़ता है कि मैं दूसरे के लिए तकलीफ का बाइस न बनूं। अगर मैं सबसे अव्वल में दाखिल हुआ तो साथियों के लिए असली मैं तकलीफ का बाइस बनूंगा। सिर्फ इस वजह से अगर जो है वो पीछे हटता है और दूसरी सब में नमाज पढ़ता है तो हदीस में फरमाएगा डबल सवाब। शरीयत ये कहती है कि तुम्हारी साथ से किसी को तकलीफ ना पहुंचे, दूसरों को तकलीफ से बचाओ, ये दीन का आलम ये जो है। मोहतरम बुजुर्ग, हम लोग आलम ये जो है ये समझते हैं कि क्या हो गया आलम ये जो है इस्लाम की तालीमात से हम कोसों दूर हैं। क्या घटनाओं और आलम ये जो है मैं अपनी बिल्डिंग की बात करता था, जिस बिल्डिंग में मैं रहता हूँ और उसमें उस बिल्डिंग में लिफ्ट है, मैं किसी और की बात नहीं, मैं अपनी बिल्डिंग की बात बताता हूँ, जिस बिल्डिंग में रहता हूँ उसमें आलस में लिफ्ट है, उसी लिफ्ट के एक कोने को गर्दन बना रखा है, जितने गुटके खाने वाले हैं सब उसी लिफ्ट में थूकते हैं आलस मुझे और उसको गर्दन बना रखा है आलस मुझे। जितनी बार चढ़ता हूँ और जितनी बार उतरता हूँ अरसों की इतनी कोफ तो होती है, सफाई भी करवाता हूँ अरसों ये सफाई करवाने वाले फिर बोलना शुरू करते थे। ये है आज मुसलमान का हाल अरसों की जो है कि ये थूकने की जगह है अरसों की लिफ्ट अरसों की जो है ये थूकने की जगह है अरसों की। एक हदीस पाक अरसों के जो है जहन में रखें अरसों के जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है नसिफु अफनिया तक। नबी पाक सल्लम का फरमान है नसिफु अफनिया तक, अपने घर के सहनों को साफ सुथरा रखो, अपने घर के आदि की जगह सहन रोड और समझिए जो है अपने सहन और अपने घर के सहन को और अपने घर की और समझिए आंगन को, उर्दू में आंगन भी कहते हैं, अपने घर के आंगन को अपने घर के सहन को साफ सुथरा रखो। हम तो कस्तर प्लास्टिक की थैलियाँ डालते हैं और अगर समझिए जो है गंदी चीज़ें रोड पर डालते हैं और समझिए जो है हमसे तो अच्छे घर उनके महलों को जाकर के देखिए उनके घर के सामने कितनी सफाई होती है। वो रोजाना और समझिए पानी छिड़कते हैं घर के सामने और पानी छिड़क करके फिर और समझिए जहूर देते हैं और सफाई और समझिए। और कौन मुसलमान है जो अपने घर के और समझिए जो है आंगन में झाड़ू दे और अपने घर के आलोचन के सामने के हिस्से। ये हमारी तालीमात है, ये इस्लाम की तालीमात है जो गैर ले पागे हैं। इस्लाम की तालीमात थी हम कोरे हो गए हम खाली हाथ और गैर आलोचन के जो है ये अमरीका है आलोचन जी जो है बरतानिया है ये तरक्की याफ्ता ममालिक जो कहलाते हैं आलोचन के वो सब इस्लामी तालीमात को आलोचन के ले पागे। मैं कभी गया नहीं आ रहा समझे हिंदुस्तान से बाहर आ रहा समझे जो है लेकिन सुना है आ रहा समझे कि हॉर्न नहीं बजा सकते गाड़ी। मैंने सुनी हुई बात कहता हूँ मैं कभी गया नहीं बरतानिया कहीं आ रहा समझे जो है लेकिन सुना है कि उसमें गाड़ी का हॉर्न नहीं आ रहा समझे बजा सकते। क्यों हॉर्न बजाने से तकलीफ है और हमारे यहाँ थोड़ा सा जाम हो जाए समझिए जो है पीछे से आ रहा समझिए जो है हमारा इंडिया है जी। और ये वो है आप समझिए जो है आपकी दीवार है आपको दीवार में कील ठोकनी है आप अपनी दीवार में कील नहीं ठोक सकते। क्यों इसलिए कि कील ठोकेंगे तो पड़ोसी के आप समझिए जो उसको तकलीफ पहुंचेगी। टाइम नहीं है मतलब उनके नमूने आप समझिए पेश करता क्या क्या आप समझिए उनके यहाँ यही वो चीजें हैं जिसने उनको तरक्की याफ्ता बनाया और हमको आप समझिए जो है तनसुल में आप समझिए
जो हमारी तालीमात थी, इस्लाम की तालीमात थी अरबियों ने, वो अरबियों के लिए उन्होंने अपना ली, तो अरबियों के जो है वो तरक्की कर रहे हैं और हम अरबियों के जो है, इसलिए मोहतरम बुजुर्गों आइंदा भी अरबियों के जुमा को यही मजमून अरबियों के तुम्हारी जात से किसी को तकलीफ न पहुँचे। और इस्लाम ये कहता है कि दूसरों को तकलीफ से बचाओ, ये दीन का अरबियों के शौक है।